हे गाइस, वेलकम बैक टू हिमाचल ज्ञान। तो आज हम डिस्कस करेंगे, हमारा आज एक नया सेशन है जिसमें मैं कवर करूंगा कि आपके जेआईटी में कितने मार्क्स होंगे कि आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ये स्टूडेंट में काफ़ी कन्फ्यूजन हो रहा है। जहाँ तक मैंने देखा जेआईटी की जो मैंने कट ऑफ वीडियो बना रखी थी उसमें काफ़ी कन्फ्यूजन हो रही है। इसके बाद टाइपिंग टेस्ट की मैंने एक और वीडियो बनाई है, वहाँ पे भी काफ़ी कन्फ्यूजन हो रही है। तो इस डाउट को मैं यहाँ पे सॉल्व करूँगा। इससे पहले क्योंकि एक बात कहना चाहता हूँ कि आप वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं। जो मैंने कट ऑफ की वीडियो बना रखी है उसमें मैंने कैटेगरी वाइज सब कैटेगरी वाइज वहाँ पे सब कुछ चीज़ें डिस्कस की है, पर आप देखते नहीं कि आपके मार्क्स कौन सी कैटेगरी में लाइज करें। फिर वही कमेंट में पूछ रहे हैं क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन की इतने मार्क्स हैं, टाइपिंग टेस्ट के लिए आपका कॉल आएगा कि नहीं आएगा, सेम क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पहले पूरा देखें। इसके बाद अगर आपके वीडियो से बाहर अगर मतलब उसके बीच में से क्वेश्चन है तो मैं उसको सॉल्व नहीं करूँगा। अदरवाइज उसके अलावा आपका क्वेश्चन है, जेन्युइन डाउट है, तो उसको मैं सॉल्व करूँगा इस वीडियो के बाद। सेम क्वेश्चन मत पूछना, पहले वीडियो को देखना, उसके बाद क्वेश्चंस को पूछना। और इससे पहले पीडीएफ के लिए काफ़ी डाउट रहता है तो प्लीज़ हम हिमाचल ज्ञान नाम से चैनल है, हिमाचल _ज्ञान, टेलीग्राम पे सर्च करें और सेम लोगो है जैसे यूट्यूब चैनल का है उसी का, तो वहाँ पे आप सर्च करें और इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, सेम सब कुछ है। और इस तरह की वीडियो के लिए आपने गाइस सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, लाइक करना है। तो इससे क्या होता है, काफ़ी मेहनत लगती है चीज़ों को बनाने के लिए और इससे मोटिवेशन मिलती है। तो प्लीज़ ये सब कुछ आपने करना है। तो चलिए इस पर्टिकुलर सेशन को मैं डिस्कस करता हूँ आप लोगों के साथ। तो चलें, इसमें मैं 2 ही कैटेगरी लूँगा प्लीज़, तो कन्फ्यूज़न कोई नहीं होनी चाहिए आप लोगों में। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं जनरल कैटेगरी में कि जनरल कैटेगरी के कितने मार्क्स होने चाहिए, तो वो टाइपिंग टेस्ट के लिए तैयारी करें। तो जनरल कैटेगरी वाले सुन लें ध्यान से कि जिनके भी 40 मार्क्स हैं और उससे अबव हैं, ठीक है। तो अबव तो कितने भी हो सकते हैं, पर 40 मार्क्स वाले जिनके भी 40 मार्क्स प्लस ऊपर हैं, अबव हैं, प्लीज़ वो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी जरूर करें। मैं ये भी बताऊंगा कि क्यों करनी चाहिए। पहला हो गया जनरल कैटेगरी वाले। तो अब ये भी कन्फ्यूजन होगा कि इससे थोड़ा सा 1-2 मार्क्स ऊपर जैसे 38, 39 वाले हैं, प्लीज़ वो भी कर लें। तो कट ऑफ का कोई पता नहीं है कितनी, पेपर टफ था तो कम जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो प्लीज़ बार बार चीज़ों को मत पूछना। इससे 40 वाले और 40 से ऊपर वाले तो जरूर टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर लेना। इसके बाद अदर कैटेगरी में रखा है मैंने, जिसमें मैंने जैसे अदर कैटेगरी है, मतलब इससे बाद की जो कैटेगरी बची है जैसे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी, इन तीनों का क्या है कि जिनके मार्क्स भी 35 हैं और उससे ऊपर हैं, ठीक है। 35 मार्क्स और उससे ऊपर हैं, प्लीज़ वो सभी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर लें, ठीक है। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ, पहली बात मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि जो मेरी कट ऑफ प्रेडिक्शन है वो सही है या गलत है, पर एक तथ्य मैं आपको बताता हूँ कि क्यों आपको टाइपिंग टेस्ट करनी चाहिए। पहली बात, आप इसी में कन्फ्यूजन में रहोगे कि मेरे टाइपिंग टेस्ट के लिए कॉल आएगा कि नहीं आएगा। अगर आप स्क्रीनिंग टेस्ट तक यही चीज़ सोचते रहते हो और आपका जो नंबर है टाइपिंग, मतलब आपका जो नंबर है, मतलब स्क्रीन टेस्ट में, मतलब इसमें टाइपिंग टेस्ट के लिए आ जाता है, ठीक है, आपको कॉल लेटर आ जाता है, उसमें नंबर आपका पड़ जाता है। फिर क्या होगा, फिर आप पे डबल प्रेशर आ जाएगा आपके ऊपर, क्योंकि पहले आपने यही सोचते रहे कि मेरा नंबर आएगा या नहीं आएगा। इसके बाद अगर आपका नंबर आ गया तो आपके ऊपर डबल प्रेशर हो गया, क्योंकि इसके बाद कम टाइम मिलता है टाइपिंग टेस्ट करने के लिए, तो आप में उतनी एक्यूरेसी नहीं आएगी। टाइपिंग टेस्ट के लिए भी टाइम चाहिए होता है, तो उतनी एक्यूरेसी नहीं आएगी और फिर आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। फिर तो आप सिलेक्शन नहीं ले पाओगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा पहले तो बाहर होंगे स्क्रीन टेस्ट में, इसके बाद अब बाहर होंगे सबसे ज़्यादा, ये आपने यहाँ पे नोट डाउन कर लेना है, इसके बाद सबसे ज़्यादा बाहर होंगे टाइपिंग टेस्ट में। तो टाइपिंग टेस्ट भी आप सोचिए कि जिसके ज़्यादा मार्क्स होते हैं वो भी वो भी टाइपिंग टेस्ट में बाहर हो जाता है, क्योंकि वो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी नहीं करते हैं। क्योंकि कुछ ऐसे कैंडिडेट भी होते हैं जो बड़े एग्जाम की तैयारी करते हैं, उन्होंने जेआईटी का एग्जाम भी दे देते हैं, तो उनके मार्क्स अच्छे भी होते हैं, पर इसमें तो पर्टिकुलर कंप्यूटर का सेशन ज़्यादा पूछा जाता है, तो इसमें वही कैंडिडेट होंगे जो कंप्यूटर से रिलेटेड होंगे। पर बेसिकली यही होता है कि हर एक इसमें स्टूडेंट
फॉर्म भरता है। तो यही होता है कि जिससे मार्क्स ज़्यादा होते हैं, हो सकता है उसका टाइपिंग टेस्ट क्लियर ना हो, इसमें एवरेज स्टूडेंट चाहिए होते हैं जिसके मार्क्स भी एवरेज हो और टाइपिंग टेस्ट भी वो क्लियर कर ले। और टाइपिंग टेस्ट से भी काफ़ी कन्फ्यूजन रहती है कि मैंने सब कुछ उसमें डिस्कस किया है, क्योंकि आप सेम क्वेश्चन पूछते रहते हैं वहाँ पे भी कि स्ट्रोक्स क्या है, इसके बाद पूछते रहते हैं कीबोर्ड के बारे में, वो जो सारी चीज़ें मैंने वहाँ डिस्कस की है कीबोर्ड के बारे में। फिर इसके बाद और काफ़ी क्वेश्चंस सेम ही क्वेश्चन आते रहते हैं। अगर कुछ और डाउट होता है, जैसे कुछ ना अजम्पशन करते हैं कि मेरे इतने मान लिया 2000 स्ट्रोक्स मेरे आ रहे हैं, इतनी गलतियां हो रही हैं, तो गाइस अजम्पशन करने के लिए यार मैं कैसे बता सकता हूँ कि हाँ जी ये आपकी अजम्पशन हो रही है तो आप सिलेक्ट हो जाओगे। उनका क्राइटेरिया क्या होगा ये मुझे थोड़ा ना पता होता है, क्योंकि अगर मेरी सिलेक्शन भी होगी या आपकी सिलेक्शन भी होगी तो किस बेस पे हो रही है ये आपको नहीं पता चलेगा, क्योंकि इतना ज़्यादा प्रेडिक्शन कोई भी नहीं करता है कि हाँ जी इतना स्ट्रोक होगा, ये होगा, इतनी गलतियाँ होगी तो आपका नंबर सिलेक्शन हो जाएगा। तो मेरा बस यही मानना है। और दूसरी बात है कि आप ज़्यादा देखिए स्ट्रोक्स में ज़्यादा खज्जल नहीं होना है, ठीक है, कि स्ट्रोक्स क्या है, सीधी बात है। जो पेज दे रखा है ना पूरा का पूरा, मैंने जो सैम्पल पेपर बता रखा है, प्लीज़ उसकी पूरे की प्रैक्टिस कर लो। मतलब आपने स्ट्रोक को ध्यान छोड़ दीजिए, वर्ड्स में आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, वर्ड्स से प्रैक्टिस कीजिए, 300 वर्ड्स की प्रैक्टिस करते रहिए और इससे ज़्यादा ही रखें तो स्ट्रोक स्ट्राक उसमें सब में कवर हो जाते हैं। तो स्ट्रोक में आप कन्फ्यूजन मत रखिए, क्योंकि वर्ड की प्रैक्टिस कर रहे हो तो स्ट्रोक अपने आप ही कंप्लीट हो जाते हैं। 1500 स्ट्रोक चाहिए पर आपने उसकी तरफ ध्यान मत दीजिए, जस्ट आप एक्यूरेसी की ध्यान दीजिए। एक्यूरेसी आपकी अच्छी होनी चाहिए, गलतियाँ कम से कम होनी चाहिए, तभी आपके सिलेक्शन के ज़्यादा चांसेस होते हैं। 5 से 10 के आसपास गलतियाँ रखें। काफ़ी कन्फ्यूजन है कि एंटर वहाँ पे दबाया, यार एंटर से क्या लेना देना है आपको यार, एंटर दबाया जाएगा नहीं दबाया जाएगा, बैक स्पेस दबाया जाएगा। मैंने पहले ही बोला है प्लीज़ गाइस बैक स्पेस का यूज़ मत करना, काफ़ी उसमें बड़ी परेशानी आती है बैक स्पेस में करने के लिए। हाँ ठीक है, किसी की अच्छी स्पीड होती है तो बैक स्पेस का यूज़ वो कर लेता है, पर मैं यही आपको राय दूंगा बैक स्पेस का तो प्लीज़ मत यूज़ करना आपकी प्रैक्टिस में भी। बैक स्पेस ठीक है यूज़ करने के लिए मिल जाता है, पर उसको बैक स्पेस का यूज़ मत करना, ठीक है। तो काफ़ी परेशानी होगी आपको टाइपिंग टेस्ट करने के लिए। आपको इससे क्या होता है कि आपको आदत पड़ जाती है, इससे आपको क्या लगता है ना, खुद को एक ये होता है कि सेटिस्फाई हो जाते हो कि हाँ जी मैं बैक स्पेस यूज़ कर लिया और मेरी टाइपिंग जो अच्छी हो रही है। बिना बैक स्पेस से करो यार, तब पता चलेगा कि आपकी गलतियाँ कैसे हो रही है, क्योंकि आप बैक स्पेस से गलतियों को, जो आपकी गलतियाँ हैं ना उसको आप ठीक कर दे रहे हो, ठीक है। आपको अपनी गलती पता नहीं चल रही है, ठीक है। इससे तभी बोलता हूँ कि आपकी गलती तभी पता चलेगी। बैक स्पेस का यूज़ मत करिएगा। लास्ट में जब आपकी स्पीड अच्छी हो जाती है तब आप बैक स्पेस का यूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। और मुझे पता है कि बैक स्पेस आपने एग्ज़ाम हॉल में तो यूज़ करना ही है, तो पहले मत करना एग्ज़ाम हॉल में, तो सिचुएशन काफ़ी वहाँ पे गंदी हो जाती है, तो हर चीज़ का वहाँ पे यूज़ बंदा कर ही लेता है, ठीक है। तो गाइज़ आपकी अगर कोई भी क्वेरीज और है इस वीडियो के अलावा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे जरूर पूछना, और एक जेन्युइन क्वेरीज होनी चाहिए। जो चीज़ मैंने पहले ही डिस्कस कर दी उसके लिए आप बार बार मत पूछना, ठीक है। तो गाइस यही था आज का पर्टिकुलर सेशंस। तो वीडियो तो ठीक है, कैसा लगा एक कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। तो मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और चैनल को आपने सपोर्ट जरूर करना है। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।